पैरों के दर्द की समस्या बहुत ज़्यादा लोगों में देखने में आ रही है। कमर में दर्द, पैरों में दर्द। दर्द को लेकर ज़्यादातर लोग परेशान हैं। ये होता क्यों है? पाचन कमज़ोर, उल्टा-सीधा खाना। पाचन कमज़ोर, ऊपर से उल्टा-सीधा खाना, वो ठीक से डाइजेस्ट ना होने की वजह से उसके अंदर जो कच्चा आम रस जो बनता है, वो हमारी बात नाड़ियाँ जो कमर की जो मांसपेशियाँ हैं, उनको वो जकड़ लेता है, पकड़ लेता है। वो नसें ठंडी हो जाती हैं। उनके अंदर एक तो ब्लड सर्कुलेशन ऑलरेडी पहले से कम होता है। जब वो कच्चा आम रस उनको पकड़ लेता है तो वो सर्कुलेशन और कम हो जाता है। इसकी वजह से हमारे पैरों तक पूरा ब्लड नहीं पहुँचता है। घुटने, पैर की पिंडली, ये सब बहुत ज़्यादा दर्द करती हैं। तो इन दिक्कतों से, इन समस्याओं से बचने के लिए एक मैं आपको नुस्खा दे रहा हूँ, जिससे आपकी खाँसी भी ठीक होगी, नज़ला, जुकाम, बुखार भी ठीक होगा और कमर पैरों का दर्द भी ठीक होगा, गले की खराश में भी आपको आराम मिलेगा और पाचन तंत्र भी आपका सुधरेगा। ये इतनी सारी समस्याओं पे ये नुस्खा काम करेगा आपके लिए। क्या है? आप इत्मीनान से नोट कर लीजिए। 21 तुलसी के पत्ते, 4 दाने काली मिर्च के, 2 से 4 चुटकी या मान लीजिए कि आधा चम्मच से आधा जीरा, स्वाद के अनुसार काला नमक और पीपल अगर आपको मुहैया हो सके, मिल सके तो आप 1 पीपली, ये वाली जो जड़ी बूटी जो पीपली होती है, छोटी-छोटी, लंबी-लंबी इतनी, वो आप इसमें डाल लें और 2 कप पानी। 2 कप पानी का मतलब है कि 150 ग्राम। इतने पानी में आप इसको डालकर मंदी-मंदी आँच पर इसको खूब अच्छे से पकाएँ, बढ़िया तरीके से मज़े-मज़े में। ये पक जाए खूब अच्छे से, तब इसको आप छान लें और गुनगुना रहते आप इसको पी लें। इसके पीने से ये सारी समस्याएँ आपकी ठीक हो जाएँगी, जो मैंने आपको शुरू में बताई।